स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे एक और नए वीडियो में। तो आज का जो टॉपिक है वो तो आप लोगों ने थंबनेल को देखा है कि आज का टॉपिक कौन सा होने वाला है। तो यहाँ पे आप लोग जैसा कि देख पा रहे होंगे, आपने शुरू में सबसे पहले जो है इसका टेस्टिंग देखा। तो अभी मैं आप लोगों को डिटेल्स दे रहा हूँ। तो यहाँ पर आप लोग यहाँ जैसा कि देख पा रहे होंगे, ये हमारा 4 टॉप है जो कि ऑडियो टोन फिटेड है पूरा। इसमें और कुछ नहीं प्रोडक्ट लगा हुआ है, सारा का सारा जो प्रोडक्ट है इसमें ऑडियो टोन का ही है। एंड यहाँ पे आज हम टेस्टिंग करेंगे जो कि हमारा एम्पलीफायर रहेगा एम्प्रो का 5000 वाट का एम्पलीफायर है, और यहाँ पे हमारा मिक्सचर है। बस इसी दोनों से आज हम ये सारा का जो है टेस्टिंग करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को इसके बारे में डिटेल्स लेना है तो हमको कमेंट करिएगा, तो हम आप लोगों को जो है इसका पूरा डिटेल्स दे देंगे सारा का। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं टेस्टिंग की ओर। और इस वीडियो में ज़्यादा कुछ नहीं रहेगा, सिर्फ टेस्टिंग ही आप लोगों को दिखाएंगे। एंड अगर आप लोगों का ज़्यादा कमेंट आया, ज़्यादा प्यार सपोर्ट आया, तो हम आपको इसका फिटिंग वाला जो मैंने वीडियो बना रखा है पहले से, उसका भी वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी जो है हम गाना प्ले करते हैं, नो कॉपीराइट वाला, ताकि कॉपीराइट ना आए। तो उसके लिए यहाँ पे आप लोग जैसा कि देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, अभी हम जो है गाना प्ले कर रहे थे। तो अभी हम जो है नो कॉपीराइट सॉन्ग लगाते हैं एंड बजाते हैं। तो ये सब जो आप लोगों को दिख रहा है फ्रेंड्स, ये बिना कॉपीराइट का सॉन्ग है। तो चलिए फ्रेंड्स, क्रिस का गाना सुनेगा, क्रिस का। चलिए फ्रेंड्स, अब यही बजाते हैं। तो गाना प्ले हो चुका है फ्रेंड्स, और अभी हम आवाज़ देते हैं। और आप लोग इसका बेस देखिएगा फ्रेंड्स, बेस मैंने 0 पे कर दिया है। एंड अभी आप लोग इसका सॉन्ग सुनिएगा। सो फ्रेंड्स, अभी गाना जो है पूरा ख़त्म हो चुका है। तो आप लोगों को इसका कैसा लगा टेस्टिंग, हमको कमेंट करिएगा। अगर आप लोगों को इसके बारे में डिटेल्स लेना है तो हमको कमेंट करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब जो है हम इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। एंड अगर आप लोगों को
हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियोज़ को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मिलते हैं न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।